नहीं वो ना चार 100 रुपये 100 रुपये जैसा को चार है ये चार कला ये चार बच्चे चार है हाँ 100 रुपये रजाबू कला खाली 100 रुपये कला ये रजाबू करे 100 रुपये बोले बोलो अंडीले कला अंडीले कला क्या बोले बोलो बोलो शेर तुम कितना बड़े भाई क्या लान दीजिए 17 देखो बड़े भाई क्या लान दे बोलो 100 रुपये बोलो 100 रुपये खाली 100 रुपये 150 150 200 रुपये 200 रुपये 200 रुपये 200 रुपये बड़े भाई 200 रुपये लो 8 लो 8 200 रुपये क्या आता हाँ 200 रुपये क्या आता शेर बड़े भाई 8 कर बड़े भाई 200 वो 150 लाओ जी 150 लाओ जी 200 बचता ये 150 लाओ ना 150 लाओ बोले बोलो 200 रुपये इधर बड़े भाई वो बड़े भाई कितना रुपये 250 रुपये 300 रुपये 350 रुपये 400 रुपये 500 रुपये 550 रुपये 600 रुपये 600 रुपये चलो सुभाष के अरे चिट्ठी में बोले बोलो 200 रुपये 250 रुपये 300 रुपये 350 रुपये 400 रुपये 450 रुपये 500 रुपये 550 रुपये 600 रुपये 650 रुपये 700 रुपये 700 चलो ये दो बोलो बोले ये दो बोलो बोलो 200 रुपये 250 रुपये खाली 250 खाली 250 300 बोले खाली 300 350 खाली 350 दो 350 खाली 350 ना 350 खाली 350 है खाली 350 क्या तो करो खाली 350 350 3 6 7 करो का मतलब एक ओ बड़े भाई वो ये बड़ा वाला वो आओ ये देखो बोलो ए बा इधर ये कितना बोलो और क्या नाम बोलो बोलो क्या नाम बोलो ए भाई इधर क्या नाम बोलो क्या नाम बोलो 4 6 7 बोले 7 है देखो 7 क्या नाम बोलो बड़े भाई 7 दो ओ अच्छे 7 क्या नाम 300 बड़े भाई 300 350 इधर पर ये दिया बोले बोलो 100 रुपये खाली 100 रुपये खाली 100 रुपये खाली 100 रुपये 150 खाली 150 खाली 150 खाली 150 खाली 150 ये दो खाली 150 दो खाली 150 खाली 150 बोलो 200 रुपये 200 रुपये इधर खाली खाली 200 250 खाली 100 रुपये 150 खाली 150 खाली 150 खाली 150 150 खाली 150 नीचे उतर
बोले बोला 200 रुपये खाली 200 रुपये खाली 200 खाली 200 रुपये खाली 200 खाली 200 खाली 200 खाली 200 रुपये 3 मग 200 रुपये शेता मग 200 रुपये नडीतात खाली 200 खाली 200 करा खाली 200 रुपये कॅरेट 5 7 200 रुपये 7 कॅरेट हाँ ಎಲ್ಲ ತಗೋಬೇಡಿ ಅಲ್ಲಿ 100 ರೂಪಾಯಿ ಕಲ ಅಲ್ಲಿ 100 ರೂಪಾಯಿ ಹೋಯ್ ಕಲ 100 ರೂಪಾಯಿ ಚೆನ್ನಾಗಿರಪ್ಪ 100 ರೂಪಾಯಿ 100 ರೂಪಾಯಿ इसके नाम से 100 रुपये हाँ जी में सर बोलिए 3 बोलो बोलिए 3 बोलो बोलो 100 रुपये 150 200 रुपये 250 रुपये 250 रुपये खाली 250 300 खाली 300 खाली 300 मसाला दे बोलो 100 रुपये 150 खाली 150 ओ दिव्या से हिरो खाली 150 खाली एक जवारी जवारी खाली 150 रुकमोजन भैया बेर का ये शिव खाली 150 रुकमोजन भैया खाली 150 खाली 150 200 खाली 200 200 बाहर को Gracias.